بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں 92.8 وتھ سعدیہ افضال. ناظرین, پاکستان کی سیاست میں آج کل کافی گرمی اور تیزی دیکھی جا سکتی ہے. پینما لیکس کے آنے کے بعد حکومت اور اپوزیشن کا دیگر سیاسی جماعتوں سے روابط کا جو عمل ہے وہ تیز کر دیا گیا ہے. اپوزیشن میں بھی ہمیں کچھ ڈویژن نظر آ رہا ہے اس حوالے سے کہ کیا کرنا ہے, تحقیقات کس طریقے سے ہونی ہے, لیکن ہر سیاسی جماعت کوشش یہی کر رہی ہے کہ دیگر سیاسی جماعتوں کو بھی جو ان کی اپنی اسٹریٹجی ہے اس پر قائل کرنے کے لیے کام کر سکے. لیکن برطانیہ میں بھی اس وقت پاکستان کی کافی سیاسی قیادت موجود ہے اور آپس میں روابط بھی ہو رہے ہیں, پینما لیکس پر تبادلہ خیال بھی کیا جا رہا ہے. ان سیاسی رابطوں کا ایک فائدہ تو یہ ہوا پی ٹی آئی کو کہ انہیں 24 اپریل کو اسلام آباد کے F9 پارک میں جلسہ کرنے کا گرین سگنل مل گیا ہے. لیکن 24 تاریخ کو صرف ایک یہ جلسہ ہی کیپٹل میں نہیں ہو رہا بلکہ دوسرا جلسہ کراچی میں پاک سرزمین پارٹی بھی کرنے جا رہی ہے. عوامی طاقت کا مظاہرہ کرنے کا ارادہ کر رہے ہیں اور متحدہ کو, بلکہ خاص کر متحدہ کی قیادت کو بڑے زور و شور سے آج کل للکار بھی رہے ہیں. متحدہ قومی موومنٹ کے لیے ان تمام چیزوں میں ایک اچھی چیز یہ ہوئی کہ سپریم کورٹ کا جو حکم آیا کہ میئر اور ڈیپٹی میئر کا انتخاب جو ہے وہ سیکرٹ بیلٹ کے تھرو ہوگا اور 2 مہینے کے اندر اندر اس کو کرایا جائے, متحدہ کی خواہش یہاں پہ ہمیں پوری ہوتی نظر آئی. لیکن اور اگر دیگر حوالوں سے بات کریں, بہت سارے ایسے امور ہیں جس میں متحدہ قومی موومنٹ کے لیے مشکلات میں کمی کے آثار ابھی نظر نہیں آ رہے ہیں. ان تمام چیزوں پر آج بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں متحدہ قومی موومنٹ کے سینئر رہنما اور ممبر قومی اسمبلی ڈاکٹر فاروق ستار صاحب. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. جی جی, وعلیکم السلام, بہت بہت شکریہ آپ کا. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب پروگرام میں جوائن کرنے کے لیے. سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ مچ ٹاکڈ اباؤٹ سبجیکٹ سے ہی آغاز کر لیتے, پینما لیکس. اس میں متحدہ قومی موومنٹ کی پوزیشن ابھی وضاحت کے ساتھ سب کے سامنے نہیں آ سکی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اور دوسرا کیا طے کیا ہے متحدہ کی قیادت نے, آپ کی رابطہ کمیٹی نے, کہ آیا حکومت کا ساتھ دینا ہے یا پھر اپوزیشن پارٹیز کا؟ متحدہ قومی موومنٹ کا واضح موقف اس اہم مسئلے پر اس لیے نہیں آ سکا ہے کہ متحدہ کراچی میں پاکستان کی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے اور کراچی کے استحکام اور جو امن قائم ہوا ہے اس کو ہر حال میں قائم رکھنے کے لیے اور ہر حال میں امن قائم رکھتے ہوئے وہ اپرچونیٹی جو ہمارا حق ہے کہ مقامی بلدیاتی اداروں کے انتخابات ہو گئے ہیں, 4 مہینے ہو گئے میئر کا الیکشن نہیں ہوا, خدا خدا کر کے وہ رکاوٹ بھی دور ہو گئی, لیکن نہ جانے کیوں الیکشن کمیشن نے پھر کہا کہ ابھی ہم 2 مہینے اور لیں گے میئر کے الیکشن کرانے میں, جس کی بظاہر مجھے کوئی وجہ نظر نہیں آتی ہے. یہ تو 15 دن میں, 7 دنوں میں ریزرو سیٹ کے الیکشن ہو جاتے اور 15 دن میں میئر ڈپٹی میئر کے, ہم آسانی کے ساتھ اگلا کے ایم سی کا, ایچ ایم سی کا, جو میرپور خاص میونسپیلٹی کا بجٹ ہم بناتے اور بھی میئر اپنے اپنے کونسلوں کے بجٹ بناتے, لیکن یہ اب 2 مہینے جو مزید مانگے گئے اس کی مجھے وجہ سمجھ میں نہیں آئی, ایسی اتنی تاخیر کیوں؟ اچھا, دوسری طرف یہ اچانک جیسا کہ آپ نے کہا کہ یہ ایک پاک سرزمین جو ایم کیو ایم کے منحرفین ہیں انہوں نے پارٹی بنائی ہے, ان کی آمد ہی کے ساتھ 4 مہینے کا ایک بڑا اچھا ایک دورانیہ گزرا جس میں چھاپے گرفتارے بڑے کیلکولیٹڈ, بڑے سلیکٹو تھے. ہم بھی یہ سوچ رہے تھے کہ ہاں یہ واقعی میں کوئی اطلاع ہے, انٹیلیجنس ایویڈنس ہے اور اس لیے لوگوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے, تو ہم بھی خاموش تھے. لیکن اب یہ 4 مہینے کے اس توقف کے بعد مارچ ہی میں جب یہ لوگ آئے, اسی کے ساتھ ایک غیر اعلانیہ ایم کیو ایم کے پر پابندی, ایم کیو ایم کے 100 سے زیادہ لوگوں کو گرفتار کرنا, اس میں سے 30 کو تو رہا کیا گیا ٹارچر کے بعد. اچھا, میں ڈاکٹر صاحب اس پہ بھی آتی ہوں, کیونکہ گرفتاریاں جو کارکنان کی ہو رہی ہیں اس پہ تو آپ لوگوں نے باقاعدہ طور پر ایک پروٹیسٹ کا بھی اعلان کیا, اس پہ بھی میں آتی ہوں, ڈیٹیل میں بات کریں گے. لیکن یہ پینما لیکس پہ ذرا وضاحت دے دیجیے گا کہ اپوزیشن کا ساتھ دیں گے آیا یا حکومت کا جو بنایا ہوا کمیشن ہے اسی پر اکتفا کریں گے, آپ اس پر متفق ہیں؟ کیونکہ دیگر اپوزیشن پارٹیز اس کو مسترد کر چکی ہیں. دیکھیں, ایم کیو ایم بہت پریگمیٹک پارٹی ہے اور بہت رسپانسبل پارٹی ہے, وہ کسی بھی ایشو کو لے کر کسی پولیٹیکل کو یہ فائدہ اٹھانے, کسی پارٹی کو یہ فائدہ اٹھانے نہیں دے گی کہ ہم پاکستان سٹیبلائز کریں, ہم سیاسی جمہوری عمل کو بائی ڈیفالٹ اپنی جو ہماری آبسیشن ہے, جو ہماری خواہش ہے کہ ہم کسی طریقے سے اس حکومت کو کمزور کر دیں
और नवाज शरीफ को डी स्टेबलाइज कर दें और शायद वजीर आजम को हम तब्दील करा दें। लेकिन वजीर आजम को दीगर पार्टीज की लग रही है, लग रही है मुझे, ये इंटेंशन नजर आ रहा है। लेकिन फिर होता क्या है कि जब ये डी स्टेबलाइजेशन होती है, हुकूमत कमजोर होती है, उसकी जो रिपल्स होते हैं उससे पूरी जमहूरी अमल, सियासी अमल पर उसका असर पड़ता है और फिर बादल ना खास्ता आनन फानन जो है वो ऐसे इवेंट्स हम डेवलपमेंट्स हो जाती है कि जिसके बारे में हम सोच नहीं सकते। देखें, गौर करें, एक एनवायरनमेंट बन रहा है जिसमें सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक एक करके डिसक्रेडिट कर दी गई हैं या हो गई हैं बाय डिफॉल्ट। उसमें पार्टियों का, उनके लीडर्स का भी कसूर है और ऐसा लगता है कि एक माहौल भी खास उनके अतराफ बनाया गया है, बुना गया है या हुआ है ऐसा, और बड़ी कामयाबी के साथ हुआ है कि डिस्क्रेडिट हो रही है पॉलिटिकल तो ये तो फिर वही वाला मौका आप अपना रहे हैं जो इस वक्त पीएमएलएन कहती है कि साजिश हो गई, हम बड़ा तरक्की का सफर तय कर रहे हैं, पाकिस्तान को तरक्की की मनाजिल तय कराने की जानिब लेकर जा रहे हैं और साजिश हो रही है और आलमी सतह पर साजिश हो गई, ये तो वही वाला मौकफ हो गया। देखिए वो जो स्टैंड ले रहे हैं हमारा वो स्टैंड भी नहीं है कि आप अपनी कोताहियों को, अपनी बदतरीन हुक्मरानी को, आप जो रूल ऑफ लॉ को आपने भी वायलेट किया या फॉलो नहीं किया, उसको कायम नहीं किया, तो आप उन चीज़ों को ये कहकर छुपा नहीं सकते अपनी जो को। देखिए हमने पहले भी कहा था एक वसीउल बुनियाद मशावरत का मुसलसल अमल कायम रखे, एक ऐसी कमेटी हो पार्लिमानी रहनुमाओं की कि हर डेढ़ महीने में या तीन महीने में उनके इजलास हो, कौमी इशूज़ पर बात हो, मईशत पर बात हो, नेशनल एक्शन प्लान बना, उसका फॉलोअप जो है वो किसी ने नहीं किया। तो इसलिए हमारा पनामा लीक्स पर ये कि देखें ये अहम इंकशाफात हुए हैं, 200 के लगभग पाकिस्तानियों पर ये इल्ज़ाम लगाया कि उन्होंने टैक्स इवेट किया है, बचाया है, चोरी किया और वो पैसा कहीं बार ऑफशोर कंपनियों में पार्क कर दिया है। तो उसमें कौन लोग हैं एग्जैक्टली, अच्छा जब तक इल्ज़ाम साबित ना हो जाए उस वक्त तक इस्तीफा मांगना भी मैं समझता हूँ कि कोई अखलाकी मुतालबा नहीं है। इस बात से चले, ये बात सही है कि इस्तीफा मांगी जाए, ये इल्जाम अभी साबित नहीं हुआ, सिर्फ इल्जाम लगा है, लेकिन जो कमीशन बनाया है जस्टिस सरमद जलाल उस्मानी है, फिर दूसरे चार्टर्ड अकाउंटेंट मोहम्मद यूसुफ का नाम आ रहा है, तीसरे रुकन का भी नाम नहीं आया कि आया वो FIA का ऑफिसर होगा या पुलिस ऑफिसर होगा, ये काफी है क्योंकि हमें एतराज इस कमीशन पर यह भी सुनने को मिल रहा है कि एक्सपर्ट्स नहीं होंगे इसके अंदर, फॉरेंसिक ऑडिट जब तक नहीं होगा तो मनी ट्रेल का पता नहीं लगाया जा सकता। मैं इसीलिए मैं ये समझता हूं कि इस एतराज को हल्का नहीं लेना चाहिए हुकूमत को, ऑपोजिशन की कुछ पार्टियों ने, उनके अजायम कुछ भी हो कि वो किसको डिस्टेबलाइज करना चाह रहे हैं और खुदा ना खास्ता डिस्टेबलाइज क्या क्या हो सकता है, पूरा मुल्क डिस्टेबलाइज हो सकता है, ये मेरी एक स्पेकुलेशन या ख्यास आ रही है। इसीलिए मैं बहुत एहतियात से, अल्ताफ भाई MQM बहुत एहतियात से काम, बट ये वाला स्कैंडल, चले डॉक्टर साहब एक सवाल का जवाब दीजिएगा, ये वाला स्कैंडल वजीर आजम के बच्चों का स्कैंडल सामने आने के बाद पाकिस्तान मुस्लिमिंग नवाज, गो के उनके एक वजीर कहते हैं कि उनका जाती मामला है, बच्चों का मामला है, फिर बाकी वजरा जो है वो हमें भरपूर अंदाज में डिफेंड करते भी नजर आते हैं उनके खानदान को, इसके बाद क्या PMLN की हुकूमत एक वीक फुटिंग पे गई है? देखें ये जाहिर है कि ये मामला सिर्फ पाकिस्तान को ही इसने अपने लपेट में नहीं लिया, ये तो एक आलमी मामला है और इसमें कई मुल्कों, उनकी हुकूमतों, वहाँ के जो हुकूमत के जो सरबरा और अहलकार हैं उन सब के सामने ये सूरत हाल आई है। किसी ने ये प्रेफर किया कि फौरी इस्तीफ़ा दे दिया, आइसलैंड के वज़ीर आज़म ने फौरी इस्तीफ़ा दे दिया, कोई जो है वो किसी लेवल पर इंक्वायरी, इसीलिए हुकूमत को अपोजिशन के साथ बैठ कर ये गैर जानिबदाराना इंक्वायरी को यकीनी बनाने के लिए कम से कम इस हुज्जत को सियासी जमहूरी और एक बुर्दबारी के साथ, सियासी पुख्ता के साथ सलाह मशवरे के जरिए से इस मरहले को तय करना होगा। सिटिंग जजों के लिए कहते हैं अगर ऑपोजिशन, बाकी ममालिक ने तो इस्तीफे, बाकी इन्वेस्टिगेशन का अमल भी शुरू हो गया, लेकिन हमारे यहाँ आज 12वां दिन है और जब वजीर आजम ने जुडिशियल कमीशन बनाने का ऐलान किया था, कौम से खिताब किया था, अभी तक यही मरहला तय नहीं हुआ कि इंक्वायरी करेगा कौन, होगा कैसे। एक ब्रेक ले लें और ब्रेक से वापस आएंगे तो डॉक्टर फारूक सत्तार साहब से मजीद बात करेंगे और कराची का जो सियासी मंजरनामा इस वक्त बदलता हुआ नजर आ रहा है, एक तरफ पाक सरजमीन उनके कायद को चैलेंज करती है और आज मुत्तहिदा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में मुस्तफा कमाल को चैलेंज किया है, उस पर बात होगी एक वक्फे के बाद। We'll be right back.
वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। हमारे साथ डॉक्टर फारूक सत्तार साहब कराची से मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, मुस्तफ़ा कमाल साहब और उनकी पार्टी पाक सरजमीन 24 तारीख को कराची में बड़ा जलसा करने जा रहे हैं और चैलेंज कर रहे हैं मुत्तहिदा को, और कहते हैं अवामी ताकत का मुजाहरा करेंगे। दूसरी जानिब जमीर जाग गया। आप लोगों ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि जमीर फरोश हैं वो लोग, और मुस्तफ़ा कमाल को ये चैलेंज किया कि वो किसी भी हल्के से इलेक्शन लड़के दिखा दें। तो वो तो ये कह रहे हैं कि इलेक्शन लड़ेंगे लेकिन अभी नहीं, 2018 में जब आम इंतखाबात होंगे। मैं ये समझता हूँ, सबसे पहले तो हमने इस बात पर कोई इख्तलाफ और एतराज नहीं किया कि एमक्यूएम से कोई बाहर निकल कर जाए, कोई अपना अलग रास्ता इख्तियार करे, अपनी सियासी जमात बनाए। हमने कहा फबेहा, ये दिलों के सौदे हैं और इस तासुर को भी ख़त्म होना चाहिए जो कि एमक्यूएम के बारे में जहाँ ठप्पों की और इलेक्शन को रिग करने की सियासत और पोलिंग स्टेशनों पर कब्जे, खुदा का बड़ा फजलो करम है कि जितना इस टाइट स्क्रूटिनी में अब कराची में इलेक्शंस हो रहे हैं, हमारे लिए वो इतना सूदमंद साबित हुआ कि अब किसी टॉक शो में ये NA 246 पिछले साल, इस मरतबा की ये जो दो बाई इलेक्शन इस अप्रैल में और दिसंबर और नवंबर में जो मकामी हुकूमत के इलेक्शन, अल्लाह के फजलो करम से किसी पार्टी की तरफ से, किसी एंकर की तरफ से ये बात नहीं आई है। तो कम से कम एक इल्ज़ाम से तो हम बरी हो गए। अब ये दूसरे इल्ज़ाम से बरी हमें करने की तैयारी हो रही है कि एमक्यूएम में, वो ये है कि एमक्यूएम में आने का रास्ता है, एमक्यूएम में से जाने का रास्ता नहीं है। तो ये एमक्यूएम के बारे में एक परसेप्शन बनाया गया था कि फिर कोई जा नहीं सकता है। तो देखें, ये अल्लाह के फजलो करम से कि ये जो लोग भी गए हैं, एमक्यूएम के सिटिंग 3 MPs भी गए और जो साबिक राबता कमेटी का अराकीन थे वो गए। मुस्तफ़ा कमाल साहब का अपना एक नाम है, उन्होंने उनकी एक पोजीशन है। तो मेरे ख्याल में हमारे लिए जो इसमें भी विन विन सिचुएशन वो ये है कि ये बात हो गई कि लोगों की अपनी मर्जी है, ज़बरदस्ती का कोई सौदा नहीं, एमक्यूएम में कोई जबर नहीं है। तो एक तो ये अल्लाह का करम है कि ये हो गया। अच्छा, अब जाहिर है तो ये जो चैलेंज उन्होंने किया है आज आपने कि किसी भी हलके से इलेक्शन लड़के दिखा दें, तो आपको लगता है कि वो नहीं कर पाएंगे, उनके बस की बात नहीं है? नहीं, मैं ये समझता हूँ कि सबसे पहले तो 2018 में भी जब वो इलेक्शन अगर लड़ने की बात कर रहे हैं और लड़ेंगे, और उससे पहले वो खुद मायूस होके थक हार के बैठ नहीं जाएंगे अगर कोई ऐसी सूरत हाल नहीं हुई और फिर भी लड़ेंगे, तो मैं आपको ये लिख के दे दूं कि अजीम अहमद तारिक साहब जो देखें उनकी बहुत सारी प्रेस, जब मैं तो सियासी बात कर रहा हूँ, मैं कोई नाशायस्ता जबान इस्तेमाल नहीं कर रहा, ना जेबा अल्फाज इस्तेमाल नहीं कर रहा, कोई बेहुदा जुमले में इस्तेमाल नहीं कर रहा, बहुत हम्बली पोलाइटली मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ एक नासे के तौर पर, एक बड़े होने के नाते से, कि उन्होंने ये संगीन गलती की है। इससे लोग बहुत मायूस हुए और डर है कि वो लोग खुद डिसक्रेडिट हो रहे हैं। इतना उनके अंदर एक इन्वेस्टमेंट थी, वक्त की थी, अवाम में एक उन्होंने मकाम बनाया। लेकिन देखें, अवाम की साइकी ये है कि वो अपनी यूनिटी की कीमत पर चाहे कितना ही अट्रैक्टिव उनके सामने कोई मुतबादल रख दे, उनके फ्यूचर की गारंटी, उनकी बका, सलामती, कराची का इस्तेहकाम, उसकी जो अलामत है सिम्बॉलिक भी और हकीकत में भी, वो कायदे तहरीक अल्ताफ़ भाई हैं जिन्होंने इतने 25 साल की उम्र से सियासत का सफर शुरू किया और आज जब वो 60 साल से ऊपर हो गए हैं। आपको लगता है कि मुस्तफा कमाल जो है वो 2018 के इलेक्शन तो दूर की बात है, उससे पहले ही थक हार जाएंगे, मायूस हो जाएंगे और खुद को डिस्क्रेडिट भी कर देंगे? देखें, मुझे तो साफ नजर आ रहा है, क्योंकि देखें मैं आपको ये हकीकत बताता हूँ, ये सिर्फ मेरा इसलिए क्लेम नहीं कि मैं अल्ताफ़ भाई के साथ हूँ, मैं एमक्यूएम में हूँ और मुझे हर हाल में उनकी मुखालफत करनी, मैं इसलिए नहीं कर रहा। देखें, उन्होंने जो तरीका इख्तियार किया उससे हम सबको इख्तलाफ है। जो बातें वो कर रहे हैं, पहली बात तो इस तरह की बात किसी भी पार्टी के कायद के लिए, जो कि उनके भी कायद रहे, अब जितना भी वो उनसे बदजन हो जाए, जितना भी वो उनके मुखालिफ हो जाए, लेकिन वो अल्फाज पाकिस्तान के किसी सियासी कारकुन ने किसी भी सियासी जमात के रहनुमा के लिए इस्तेमाल नहीं किए, ऐसी जबान इस्तेमाल नहीं किए। तो अगर अल्ताफ भाई पर ऐसे इल्जामात आप लगाते हैं उनके कुछ बयानात के जो फौज के हवाले से हैं और उसमें जो अल्ताफ भाई ने बातें की, अगर उसको आप क्वेश्चन कर रहे हैं और दूसरी तरफ आप अपने रवैये, अपने लहजे और अपनी जबान को देखें,
तो मैं समझता हूँ यही चीजें जो पढ़े लिखे लोग अगर चले बड़ी दो पार्टीज का ही देख ले, पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी, एक दूसरे को क्या कुछ नहीं कहते रहे, उनकी कयादत पर क्या कुछ बातें नहीं हुई, वो भी हमारे सामने ही मुफाहमत तो अब शुरू हुई है। वैसे डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि मुस्तफा कमाल चले डिस्क्रेडिट आपको नजर आ रहा है कि होंगे, लेकिन आपका जब नाम आता है तो सारे मुस्कुराते हैं, बड़ा आपको सलाम भी देते हैं और बहुत हल्का हाथ रखे हुए हैं आप पे, इसकी क्या वजह है? देखिए इसकी वजह तो जो भी है वो इस बेहतर समझते हैं कि वो मैंने तो ये मुस्तरद कर दिया है कि सवाल ही नहीं पैदा होता कि मैं पाक सरजमीन को जाके ज्वाइन करूं या मैं अपने क़िबले को सियासी क़िबले को अज़ीज़ाबाद से बदल के ख़याबान शहर की तरफ ले जाऊं। मैं बहुत सारी वो बातें तो कर ही नहीं रहा जो मेरे आज MPAs ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में की हैं कि एक तहरीक शुरू होती है अज़ीज़ाबाद से, 120 गज़ के घर से, और एक पार्टी उसके सामने जो उसको चैलेंज कर रही है उसे गलत साबित करने के लिए वो ख़याबान शहर के एक बहुत बड़ी बंगले से जो है वो शुरू हो रही है। तो मैं ये वाली बात कंपेयर नहीं कर रहा। फिर कोरंगी, ईशा फैसल लाइन्स एरिया, लियाकतबाद, लांडी, नाजमाबाद, न्यू कराची, नॉर्थ कराची, ये जो गुलबहार के इलाके हैं, यहाँ के लोगों की साइकॉल नफ्सियात को समझने की ज़रूरत है ना। देखिए वो पाकिस्तान के निज़ाम से बददिल हैं, वो पाकिस्तान के इंतज़ामी जो मामलात में उनके सियासी, समाजी, माशी हुकूक गस्प किए गए, उन्हें महरूम किया गया, वो समझते हैं उनकी यूनिटी ही उन्हें वो हुकूक दिला सकती है। और उनकी एक कराची की जमात जो मिडिल क्लास और वर्किंग क्लास की जमात है, जो पढ़े लिखों की जमात, हाँ हमारे अंदर 10 खराबियाँ हो सकती है, तंजीम में 10 खराबियाँ हो सकती हैं जिनको हमें सही करना है, हमारी 10 पॉलिसियाँ ख़राब हो सकती हैं, उनकी तनकीद की जाए, उनको हमें बिल्कुल सही करना चाहिए। हमने बहुत सारी अपनी ऐसी ख़राब पॉलिसियों का खमियाजा भुगता, हमने बहुत बड़ी कीमत अदा की 2013 के इलेक्शन में। ये मेरे जो नादान दोस्त हैं वो 2013 के माइंड सेट में बात कर रहे हैं, वो तो चले गए थे हमें छोड़कर, हमने जो बाद में 2013 की ये जो नादान दोस्त हैं, क्या ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पर पाबंदी लगाने के गरज से आए हैं? आज जिस तरीके से आपके MPAs ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, और फिर अनीस कायम खानी का एक बयान भी हमारे सामने आया कि हम सीटें जीते ना जीते जो काम हमने करना था वो कर दिया है, तो वो क्या काम है, क्या खदशात क्या है मुत्तहिदा के, क्योंकि ये लोग किस लिए आए हैं, इनका मकसद क्या है? देखिए ये तो अल्लाह जाने, या जिन लोगों ने भेजा इन्हें, या ये खुद आए तो ये जाने कि ये किस लिए आए हैं। क्योंकि आसार और कराइन तो ये बता रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट के बाज़ अनासिर की सपोर्ट इनको हासिल है, और वो इस तरह के जब मार्च के महीने में दोबारा एक मरतबा बहुत तेज़ी से छापे और गिरफ्तारियों का सिलसिला शुरू हुआ, लोगों पर बहीमाना तशद्दुद हुआ, एक गैर एलानिया पाबंदी लगी, ये मैसेज दिया गया कि यहाँ पर आप सेफ नहीं हैं, अगर आप अपनी वफादारियाँ बदलें, ये मैसेज है, अगर वफादारियाँ तब्दील करें आप वो तब्दील, मेरे पास कई असीरों की फैमिलीज आती हैं, उनको नामालूम नंबर या जो पाक सरजमीन के लोग हैं वो उनको ये कह रहे हैं कि यहाँ पर आ जाओ, यहाँ आराम से रहोगे बेहतर। तो ये सारी बातें जो आ रही हैं ये बिल्कुल इस, और फिर वहाँ जाके आप बिल्कुल वाइट वॉश हो जाएँ, आपके 100 खून माफ़ हो जाएँ, और फिर जो हमारे यहाँ अनवांटेड लोग थे, नए ग्रेजुएट, फ्रेश IT के, मास्टर्स साइंस के, हमने नई ऑर्गेनाइजेशन बनाना शुरू की थी, हमने भी अपने अच्छे अच्छे ब्लड को शामिल किया था, उनको अब ये उन फैमिलीज़ को ये मैसेज जा रहा है कि भाई MQM की सियासत रिस्की है, और कभी भी किसी वक्त कानून नाफिज करने वाले MQM के किसी भी कारण MQM के खिलाफ साजिश आप कहते हो रही है, और एस्टेब्लिशमेंट के बाज अनासिर का आप लोग बारहा जिक्र करते हैं। मैं एक ब्रेक, डॉक्टर साहब ब्रेक से वापस आएंगे तो आपके जो कारकुनों की गिरफ्तारी, जिस पर मुत्तहिदा जो कह भी रही है कि उनके हम गिरफ्तार कारकुनान के घर वालों के साथ मिलकर अब एहतजाज भी करेंगे, इस पर भी मजीद बात करते हैं एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक प्रोग्राम में एक बार फिर से खुश आमदीद। डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहूंगी, आप कह रहे हैं कि पाक सरजमीन के लोग जो हैं वो मुत्तहिदा के कारकुनान को भी फोन कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि जी हमें ज्वाइन कर लिया जाए। आपने पिछले दिनों जिक्र भी किया था कि आपको भी धमकी आमेज फोन किया गया, तो उसका कुछ पता चल सका कि इन्हीं लोगों की जानिब से आ रहा है या फोन करके आपको क्या कहा गया? देखिए ये गलत फहमियाँ पैदा होती हैं, हम किसी पर शक व शुबा करते हैं, पता चला कोई और हो तो ये आप नहीं समझते कि जो हमारी इंटेलिजेंस इदारे हैं, हमने इतनी कंप्लेंट्स की हैं, बताई हैं कि हमारे हर MPA को तकरीबन फ़ोन आए हैं,
और नामालूम नंबरों से आए और किसी ने कहा कि मैं फ़ला इदारे से हूँ, किसी ने कहा कि मैं फ़ला बोल रहा हूँ और मैं पाक सरजमीन से हूँ, और किसी ने अपनी शनाख्त उन लोगों के नाम से बताई जो कि वहाँ गए हैं एमक्यूएम को छोड़ के। अब ये सारी सूरत हाल में ये दूध का दूध पानी का पानी हो जाए अगर इंटेलिजेंस इदारे ये और कुछ नंबर तो हमने आइडेंटिफाई पाक सरजमीन के लोगों के आए। देखिए पहली बात तो हमसे रबता ही मुकम्मल तौर पे मुनक़ता कर लिया है। डीजी रेंजर साहब थे जिनसे रबता होता था, मैं कोर कमांडर साहब से मेरी एक बार बात हुई, उन्होंने कहा मैं आपको मीटिंग का टाइम दूंगा। देखिए मैं पिछली प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये दुहाई दे चुका हूँ, SOS अपील है मेरी, और वो ये है कि जनरल राहिल शरीफ साहब मुझे मुलाकात का मौका दें, वक्त दें अल्ताफ़ भाई के नुमाइंदों को, और जनरल जो नवेद मुख्तार हैं कोर कमांडर वो टाइम दें। उन्होंने कहा वो देंगे, अब तक नहीं दिया क्योंकि देखें इदारों की साख भी दाव पर लगी है। तो मैं अपील वजीर आजम से तो करूंगा लेकिन तो आप कहते हैं कि जनरल राहिल शरीफ साहब जो है वो मुत्तहिदा के कारकुनान से, आप लोगों से, आपके डेलीगेशन से या जो भी नुमाइंदे हैं पार्टी के उनसे मुलाकात करें, मुलाकात करें, हमारी इन बातों को सुने और इस बात की खोज लगाएं कि ये कौन अपने अख्तियारात से तजावुज कर रहा है, ये कौन से अनासर हैं जो एस्टेब्लिशमेंट में बैठ कर वाज़े तौर पर ये सबूत भी दे रहे हैं, ये इशारा भी दे रहे हैं और बिला जवाज़ लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं जिनका कभी शाहिद पाशा का कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं था, कोई FIR नहीं थी, किसी GIT में नाम नहीं था, और उसके बरक्स जिन लोगों के GIT में नाम थे जो कल तक मतलूब थे, वांटेड थे, जो कारकुनान हैं जो गिरफ्तार हुए हैं, आप क्या बता पाएंगे कि अनवांटेड हो गए, तादाद क्या है, कितने कारकुनान आपके गिरफ्तार है इस वक्त? 100 से ज्यादा कारकुनान गिरफ्तार हुए, 30 को छोड़ दिया गया बेगुना खुद कहकर, लेकिन उनके ऊपर भी तशद्दुद हुआ है, बाकी 30 को 90 दिन के रिमांड पर भेजा गया और 40 ऐसे कारकुनान हैं जो लापता हैं, जबरी गुमशुदगियों में चले गए हैं और उनकी ज़िंदगी के संगीन खतरात लाहक हैं, उनके वेयर अबाउट्स, उनकी खैर आफियत की कोई इतला नहीं है, उनके अहल खानों को उनके वकला से नहीं मिलने दिया गया, उन पर क्या इल्ज़ाम है, क्या चार्ज है, अदालत में उन्हें प्रोड्यूस नहीं किया गया, जो कि आईन और कानून की खिलाफ वर्जी, इंसानी हकूक की पामाली है। मैं जनरल राहिल शरीफ साहब से कहता हूँ, जनरल जो नवेद मुख्तार हैं कोर कमांडर उनसे कहता हूँ, जनरल रिजवान अख्तर जो कि DGISI, उन तीनों से कहता हूँ, और DG और जो DG रेंजर्स हैं, जनरल बिलाल अकबर से भी कहता हूँ कि मैं ये नहीं कहता कि ये आपकी पॉलिसी है, लेकिन ये जो कुछ हो रहा है इसमें आप ही तो मेरी मदद करेंगे कि कर कौन रही है। जब उनकी हैबियस कॉर्पस की पिटीशन हाई कोर्ट में होती है तो रेंजर्स का ये मौकफ है कि हमने इसको गिरफ्तार नहीं किया, पुलिस का मौकफ है हमने नहीं किया, तो फिर आसमान निकल गया, जमीन खा गई, ये गए कहाँ लोग, पाकिस्तानी शहरी हैं। ठीक है, तो आपका मौकफ है कि अगर किसी भी इदारे के हवाले से आप लोगों को खदशात लाहक हैं तो वो इदारा और खासकर आर्मी चीफ जो है वो इसका नोटिस लें, आप लोगों से मुलाकात करें और ये मामलात हल कराएं। एक सवाल मैं आपसे यहाँ पर करना चाहूंगी, जो हम बहुत अरसे से सुनते आ रहे हैं, जो इल्जामात लग रहे हैं रॉ से इन्वॉल्वमेंट के और लिंक्स होने के पार्टी से, सरफराज मर्चेंट यहाँ आए, उन्होंने भी कुछ इल्जामात FIA को दिए, क्या इससे आपको लगता है कि मुश्किलात में इजाफा होगा या ये भी बस बात हुई, शवाहिद गए और मामला ठप हो जाएगा? देखिए मैं तो यही समझता हूँ कि ये अब पॉलिटिकल एजेंडा हो गया है, ना ये जराइम का खात्मा है, ना दहशतगर्दी का खात्मा है, ना ये तशद्दुद के खात्मे की बात है, और ना ही सही मानों में ईमानदारी से जो रॉ के एजेंट हो सकते हैं या किसी का इंडिया से कनेक्शन हो सकता है उसको जो है वो ये इल्ज़ाम इतना पिट जाएगा अगर ये इसी तरह ये इल्ज़ाम बार बार यूज़ हुआ सियासी मकसद के लिए, किसी भी एक इलाकाई जमात को दीवार से लगाने के लिए, और बाद में खोदा पहाड़ चूहा भी ना निकले, तो मुझे बताइए कि जिनापुर का इल्ज़ाम जिन्हों का लगाया, 17 साल के बाद वापस लिया, वो तलवार लटकी रही, पंजाब के मासूम सच्चे पाकिस्तानी तो हमसे बदजन हुए ना, उन्होंने तो हमें समझ लिया कि हम वाकई में इंडिया के एजेंट हैं, उन्होंने तो MQM की तरफ से अपना रुख मोड़ लिया और कभी MQM की तरफ नहीं देखा, एक सही मानों मिडिल क्लास पार्टी, एक सेकुलर पार्टी, एक कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के रोशन ख्याल, तरक्की पसंद जो पाकिस्तान को कायम करना चाहती है, लोगों ने उसको गलत समझ लिया, जो जागीरदाराना निज़ाम ख़त्म करना चाहती है, जो सरमायादाराना निज़ाम का इस्तेसाल है उसको ख़त्म कर, जो मईशत में सबको बराबर का हिस्सा देना चाहती है, जो मज़हब और मसलक की बुनियाद पर, ज़बान इलाके की बुनियाद पर हर पाकिस्तानी को बराबर समझती है और पाकिस्तान के सियासी आइनी ढांचे में भी सबको बराबर के हकूक़ देना चाहती है, अगर उसके साथ ये सलूक हो कि उसे उसके गुनाह से कई गुना ज़्यादा सज़ा दी जाए,
अदालतों में मुकदमा साबित ना हो, इसे मीडिया में कहानियां लाकर उसके इमेज को, उसकी साख को खराब किया जाए, तो ये सिर्फ मेरा कराची का नुकसान नहीं है, बल्कि रॉ एजेंट होना या रॉ से ताल्लुकात वाला इल्जाम जो है वो घिसपट जाएगा, खुद ही खत्म हो जाएगा। लेकिन इस बार ये इल्जाम एक और शख्स की जानिब से भी आया, शहरयार खान नियाज़ी की जानिब से, साबिक बरतानवी सफारतकार, वो भी यही संगीन इल्ज़ाम है। उन्होंने कहा कि जी वो मीटिंग में ये मुआहदा हुआ 2001 से 2005 के दरमियान अल्ताफ़ हुसैन साहब में, उनकी टीम में और रॉ के दरमियान, ये भी इसी तरह से इसी ज़मन में हम लें, ये भी ख़त्म हो जाएगा। हमने तो तमाम इल्ज़ाम को मुस्तरद किया कल भी और आज भी कि हमारा इंडिया से अल्ताफ भाई ने किया, हर कारकुन ने किया, हर मौके पे जवाब नहीं, आप लोगों का रद्द अमल नहीं आया। डॉक्टर साहब, इस पर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट खामोश क्यों है? जो शहरयार खान नियाज़ी ने बात किया, इसका जवाब नहीं दिया गया। क्या जवाब दिया? मीडिया पे उन्होंने इल्जाम लगाया ना, तो मीडिया पे जवाब दिया। आईन की, कानून की किस किताब में लिखा है जो सादिया अफजाल मुझसे कहे, कोई भी एंकर कहे, मैं उनकी ख्वाहिश के ताबे होकर मैं क्यों उसके कद को बढ़ाऊं? वो तो ये सारे इल्जाम अपने नहीं, क्योंकि बाकियों का जवाब आ रहा है ना डॉक्टर साहब, पाक सरजमीन के लोग जो बात करते हैं उस पर आज भी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी आपने, तो इसलिए मैं पूछ रही हूँ कि उन्होंने ये इल्जाम लगाया तो उस पर आप लोगों का रिएक्शन नहीं आया? नहीं नहीं नहीं, हमारा रिएक्शन आ गया। हमने प्रेस कॉन्फ्रेंस में, हमने टेलीविजन टॉक शोज में, हर फोरम पे शहरयार खान नियाज़ी के इन इल्जाम को बेबुनियाद और कतई कतई लघू हमने करार दिया है और उसे मुस्तरद किया, कैटेगरी के लिए हमने डिनाइल दिया। मैं आपके प्रोग्राम से भी दे रहा हूँ और सिर्फ ये बता रहा हूँ कि इसके पीछे अवामिल क्या हैं, कि वो अपना कद बढ़ा के पूरे पाकिस्तान में, पूरा पाकिस्तान आज शहरयार खान नियाज़ी को जानता है जो कल तक नहीं जानता था। वो ये पाक सरजमीन को ज्वाइन मशहूर हो गए यानी आने वाले वो ये इल्जाम लगा के, और 2018 में वहां से इलेक्शन लड़ेंगे और खास तौर पे अल्ताफ बाशिंग करके एक एंटी एमक्यूएम जो वोट बैंक है उसको अट्रैक्ट किया जा रहा है। ये पीटीआई के लिए खतरे की घंटी है, ये इनकी सियासत, ये पीएमएलएन पीपल्स पार्टी के लिए कराची में खतरे की घंटी है। इंशाल्लाह ताला एमक्यूएम के वोट बैंक को मैं समझता हूँ कि रत्ती बराबर भी फर्क नहीं पड़ेगा। ये आज आप लिख लें 2018 में, हाँ, लेकिन 2018 तक ये मशहूर हो गए, राइट? डॉक्टर साहब इजाजत दीजिएगा, एक ले लूं, मैंने इस हवाले से मजीद बात भी करनी है, क्योंकि उन्होंने जो ये कहा है कि माफी मांग लें अल्ताफ हुसैन साहब इस मुलाकात के हवाले से, या इसका एतराफ कर लें, नहीं तो 7 दिनों के अंदर मैं मीडिया पर शवाही दे दूंगा। बात फिर मीडिया पर आ गई, मीडिया में आएंगी चीजें, फिर मीडिया आप लोगों से सवाल करेगी, इस पर भी जरा बात करते हैं एक वक्फे के बाद। वेलकम बैक, एक बार फिर से प्रोग्राम में खुश आमदी। डॉक्टर साहब, मुस्तफ़ा कमाल और बाकी लोग आए, उन्होंने कहा, मीडिया में आकर बात की, जो जो कहना था, जो जो इल्जामात लगाने थे वो बात की, आप लोग उसका भी जवाब देते आए, मीडिया आपसे ज़ाहिर सवाल करता रहा। अब ये शहरयार नियाज़ी जो हैं ये भी यही बात कर रहे हैं कि अल्ताफ़ हुसैन साहब एतराफ़ कर लें उस मुलाकात का, मान जाएँ और माफ़ी मांग लें, नहीं तो 7 दिनों के अंदर अंदर वो भी शवाहिद मीडिया के सामने ला कर रख देंगे और बरतानिया जाकर अल्ताफ़ हुसैन साहब को कानूनी नोटिस भिजवाएंगे। पहली बात तो ये कि हमने मीडिया पर रिबटल दिया है और कैटेगरी के लिए मुस्तरद किया है कि शहरयार खान नियाज़ी के इल्ज़ाम झूठे हैं और जिनको वो कभी भी साबित नहीं कर सकेंगे, तो अब ओनस उन पर, उन्होंने लगाया, उन्हें अदालत में जाना चाहिए। अच्छा, फिर माफ़ी हम 7 दिन इंतज़ार क्यों करें? अगर हमें, हमने किया होता या हमें माफ़ी मांगनी होती तो हम तो पहले ही दिन मांग लेते, और शहरयार खान नियाज़ी ने यहाँ तो 7 दिन का नोटिस लिया, लेकिन अपनी ज़बान खोलने में 2013 या 12 के इस वाक़े को, इसको मुनकशिफ करने में, अगर ये वाक़े कहीं है, इसकी कोई हकीकत ज़रा बराबर भी, तो इसको इंकशाफ करने में उन्होंने 4 साल लिए हैं और हमें सिर्फ 7 दिन का नोटिस दिया। अच्छा, मैं तो 7 दिन का नोटिस भी, मैं तो कह रहा हूँ कि अल्ताफ़ भाई माफ़ी नहीं मांगेंगे, हम माफ़ी नहीं मांगेंगे। वो क्यों इंतजार कर रहे हैं मीडिया में ये काउंट डाउन करके अपने भाव को बढ़ा रहे हैं? वो कल चले जाएं, आज वो प्रेस शख्सियात है, जो भी ऐसे अफराद हैं वो उन्हें 4 साल 10 साल के बाद याद आता है कि मुत्तहिदा के रॉ से ताल्लुकात हैं, तो ऐसे तमाम लोगों को आप लोग सू क्यों नहीं कर देते? इन्हें ले जाए अदालतों में, इन्हें सू करें। वो अभी इमरान खान ने इसहाक डार के बेटे अली डार पर इल्जाम लगाया था तो उन्होंने पता नहीं कितने अरबों का हर्जाने का नोटिस भिजवा दिया, सू कर दिया फौरन। आप भी ये कर दें। मैं अगर ये करता 92 से अब तक तो 2,500 पिटीशन और मुझे 2,000 सूट फाइल करने पड़ते हैं। अखलाकी और मेरा कोई ये कानूनी मेरी जिम्मेदारी नहीं है, लेकिन फिर एक आध को क्यों करूँ? फिर तो मुझे सबको करना चाहिए। सब ने मुझ पर झूठा इल्ज़ाम लगाया, सब अब मज़े कर रहे हैं, और जिन्होंने इल्ज़ाम वापस लेना था, मतलब
वो कहते हैं कि आपकी अदा ठहरी और हम जान से गए, तो 17 साल तक हमारे तो कारकुनान शहीद हो गए, मावरा अदालत कतल शहीद हो गए, इसी उसमें कि ये मुल्क दुश्मन गद्दार हैं, उसमें भी मरे बेचारे बहुत सारे, लेकिन आपकी अदा ठहरी हम जान से गए। तो ये लोगों को भी सोचना चाहिए कि अपनी सियासत अपना कद बढ़ाने के लिए कब तक ये पाकिस्तान की दोस्ती और दुश्मनी के सब्जेक्ट को यूज़ करके ख़ुद को मुहिब वतन, दूसरे को गद्दार साबित करेंगे और सस्ती शोहरत हासिल करके कोई सीट वीट भी अगर ले लेंगे, ये कौन सी पाकिस्तान की खिदमत है बताइए। मैं समझता हूँ इससे तो आइंदा अगर जिन लोगों पे अगर सही इल्ज़ाम भी लगा तो लोग उस स्टोरी को भी सही मानेंगे कि शेर आ गया शेर आ गया। लोगों ने कहा ये तो बकवास है, हमेशा कहा जाता है, और जिस दिन वाकई में शेर आ जाएगा तो फिर लोग कहेंगे यार ये भी बकवास है। ये हो रहा है सादी अफजाल, पाकिस्तान के माशरे को कौम को बेस बनाया जा रहा है, झूठे इल्जामात का आदि बना के टीके लगाकर जब वाकई में ये बीमारी फैलेगी तो वो समझेंगे ये भी झूठ है। तो ये लोगों को इस झूठ का आदि बनाया जा रहा है कि सच भी बोलो तो वो भी झूठ मालूम होगा। जी ओके, लेकिन एक चीज, मुस्तफा कमाल को, उनकी पार्टी को, जितने लोग भी आप लोगों की तरफ से छोड़ के वहां जा रहे हैं, ज्वाइन कर रहे हैं, उन्हें एक इल्ज़ाम सब लोग लगाते हैं कि जी हमें पार्टी ने इस्तेमाल किया और फिर फेंक दिया, हमें इज्जत नहीं दी, वो तौकीर नहीं मिली हमें जो हम डिज़र्व करते थे, जो हम चाहते थे, हमने पार्टी के लिए काम किया। इस इल्ज़ाम में कितनी सदाकत है? कुछ और हो ना हो, चलें कायद पर जो इल्ज़ाम लगते हैं उनको एक तरफ साइड पर रख दें, ये वाली बात कि इज्जत नहीं मिली, वो सेल्फ रिस्पेक्ट का बहुत ज़्यादा ढिंढोरा पीटा जा रहा है यहाँ। तो इसका मतलब ये कि अगर इस सेल्फ रिस्पेक्ट का ज़्यादा ढिंढोरा पीटा जा रहा है तो पूरे पाकिस्तान का आपकी अगर अल्ताफ भाई से फ़र्ज कर लें जो आप कह रहे हैं, और आपका एनालिसिस भी है कि ये ज़्यादातर मामला सेल्फ रिस्पेक्ट का है जो कि शायद मुबैना तौर पर अल्ताफ भाई के हाथों मजरूह हुई, एक कायद सियासी आपका रूहानी जिसको आप बाप कहते रहे इतने सालों तक, उसके हाथों आपकी इज्जत नफ्स मजरूह भी हुई, तो ये मामला फिर आपकी ज़ात का और ज़ातियात का है, ये पॉलिसियों का, ये इश्यूज़ का, ये लोगों की खिदमत करने का, ये एक अच्छी पार्टी बनाने का, मिडिल क्लास को एम्पावर करने का, ये मकामी हुकूमत को उनके इख्तियारात दिलाने का, कराची के पानी का मसला जिसके जो हल ना हुआ तो लसानी फसादात यहाँ हो सकते हैं, उन सारी चीज़ों से हटकर ये ज़्यादातर मामला सबकी अना का है, इज्जत नफ्स का है जो कि मजरूह हुई, और उसका बदला आज लिया जा रहा है पब्लिक में आके कि उसी कायद को सलावातें सुनाई जा रही। ये कैसी सियासत है? पाकिस्तान में पहली मर्तबा मैं ऐसी सियासत देख रहा हूं या सुन रहा हूं। ठीक है, चले, आप कहते हैं ये जाती मामला हो गया, अना का मामला हो गया, जिस पर ये अब बदला लेने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। अगर तजिया ये वाला मान ले जो आपका वाला है, और मेयर और ठीक है, अगर वो जो इल्ज़ाम लगाते प्रेस कॉन्फ्रेंस में बैठ के जितने लोग ज्वाइन करते हैं वो हमेशा ये बात ज़रूर करते हैं, इसलिए मैंने आपसे पूछा। अब मुत्तहिदा कौम मूवमेंट के या पीपल्स पार्टी के कराची के इश्यूज़ को लेकर इख्तलाफात क्या दूर होंगे, क्या कम होने के चांसेस हैं? आपने पानी के मसले का जिक्र किया, जब वो क्लीन कराची कैंपेन चल रही थी तो उसमें भी कहा कि जी पीपल्स पार्टी और सिंध हुकूमत नहीं चाहते, रोड़े अटका रहे हैं, वो चीज़ भी हमारे सामने आई। अभी बहुत सारे इश्यूज हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो लोग हल चाहते हैं और मुंतजर हैं कि वो कब हल होंगी। आपको लगता है कि वो इख्तियारात मिल पाएंगे मेयर को, डेप्टी मेयर को, जो जो आप इस तशवीश आपकी हमेशा से रही है तहफ़ुज़ात रहे? ये तहफ़ुज़ात तो रहेंगे, तश्वीश भी रहेगी, और ज़ाहिर है कि इसके साथ साथ हम एक आईनी कानूनी, एक सियासी और अवामी जद्दोजहद भी करेंगे, लोगों को शामिल करके पुरअमन सियासी एहतजाज भी करेंगे आगे जाके। जहाँ 4 महीने लग गए मेयर के इलेक्शन नहीं हुए और 2 महीने और लगेंगे, तो 6 माह के बाद अगर इलेक्शन हो मेयर का, और क्या कौमी असम्बली में प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन 6 माह के बाद होता है? अगर एक मरतबा कौमी से 1 माह के अंदर प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होकर आ जाता है, वजीर आला भी सूबा असम्बली से 1 माह के अंदर आ जाता है, क्या कभी इतनी ताखिर सुनी? ये माइंड सेट है। लेकिन ये इख्तलाफात भी हमारे दूर होने चाहिए। पीपल्स पार्टी से मैं इस बात का ख्वाहिशमंद हूँ जो कि सिंध के लिए बहुत अच्छा शगून है, और सिंध पाकिस्तान का अहम तरीन सूबा है माशी एतबार से, ख़ासतौर पर यह पाकिस्तान के लिए ज़रूरी है कि पीपल्स पार्टी को अपनी ये रिवायती रविश छोड़ कर थोड़े बड़े दिल का मुशायरा करके मेयर के इलेक्शन के बाद वो इख्तियारात हमें देने चाहिए, वसाइल देने चाहिए। और हमने भी अब पानी के जो मसला है, और कहीं पानी के फसादात ना हो, और ये जो हीट वेव आने वाली है उसको लेकर 2 मीटिंग्स वाटर बोर्ड से की है, तो वजीर बल्दियात से हमें सपोर्ट मिली, वजीर आला से हमें, लेकिन इन इश्यूज पर, कराची के इन मसाइल पर जो एहतजाज है, जो आप कह रहे हैं पुरअमन एहतजाज है, वो भी खारिज इम्कान नहीं है।
जी वो खारिज इम्कान नहीं है, लेकिन अगर सियासी तौर पर पीपल्स पार्टी अपनी जिम्मेदारी समझकर बड़ा भाई बनकर, क्योंकि उनके इख्तियार में ये मसाइल हल करना है, हमारी सियासी आवाज़ और हमारे इसरार को और आवाम के जो चीख चीखे हैं उनको सुनकर अगर वो अपना रवैया बेहतर करते हैं, तवज्जो देते हैं, तो मैं उनका शुक्रिया मैंने अदा किया कल। लेकिन आप ये कह रहे हैं कि आप चाहते जरूर हैं, आपकी ख्वाहिश जरूर है कि कराची के आवाम के लिए और मसाइल के हल के लिए एमकेएम और पीपल्स पार्टी के इख्तलाफात जो हैं वो हो जाएं। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर फारूक सत्तार साहब आज हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद रहे। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।